आणिकं बताड़ा कुंडला मणिकलम बताड़ा। तो गाइस कितना बड़े बड़े वाटरफॉल देखोगे आप लोग, कभी तो छोटा वाटरफॉल देखो ना जी। यह है दुनिया का सबसे छोटा नन्ना मुन्ना वाटरफॉल, जिसका नाम है घुला पानी वाटरफॉल। इसका नदी बड़ा घुला है, मतलब गंदा है। छोटी गंगा के सामने ये देख रहे हो घुला पानी वाटरफॉल। आप लोग आ सकते हो, हमको डीएम करना, फॉलो करना, तब आपको लोकेशन देंगे। ये देखो दुनिया का सबसे छोटा वाटरफॉल पीवाड़ा। जूम कर दे। टिणी वंडवाड़ा उडवला लंड पुकड़ेना। खत्म।